दोस्तों फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ सैमसंग गैलेक्सी M31s मोबाइल में आप यहाँ पे अलार्म का रिंगटोन कैसे चेंज कर सकते हैं या फिर अपनी पसंद का कोई गाना वगैरह कैसे सेट कर सकते हैं अलार्म में। तो यहाँ पे रिंगटोन चेंज करने के लिए आपको चले जाना है क्लॉक पे। तो घड़ी पे जाएंगे तो आपका अलार्म यहाँ पे अभी सेट हो रखा है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ये जो लिखा हुआ है इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको इस टाइप से ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे अलार्म साउंड पे आप क्लिक करेंगे और साउंड पे जाने के बाद ये जो रिंगटोन का ऑप्शन है आप इस पर क्लिक करेंगे और इस टाइप से आप यहाँ पे देख लेंगे कौन सा गाना आपको पसंद है। इस टाइप से आपका जो फ़ोन के सिस्टम से दिया जाता है वो देख लेंगे। अदरवाइज़ यहाँ पे प्लस के निशान पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आप अपना कोई गाना सेट कर लेंगे। तो यहाँ पे एल्बम, आर्टिस्ट, फोल्डर कहीं से भी आप सिलेक्ट कर लेंगे। और इसके बाद यहाँ पे पहले मैं ले लेती हूँ कोई गाना। तो मैंने यहाँ पे एक गाना सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद डन पे क्लिक कर दूँगी। तो यहाँ पे आपका जो रिंगटोन है वो सेलेक्ट हो चुका है। आप यहाँ पे बैक चले जाएंगे और आप देख सकते हैं अलार्म साउंड में आपका ये वाला गाना जो है सेलेक्ट हो चुका है रिंगटोन के लिए। और यहाँ पे आप सेव पे क्लिक कर देंगे तो आपका जो रिंगटोन है वो चेंज हो चुका है सक्सेसफुली अलार्म का। तो आई होप गाइस ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पे विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।